मैं हूँ कैट। अरे बेटा तू थोड़ा कम बोला कर, मुझे नहीं जानता, मैं हूँ शेर और तुझे हरा कर करूंगा ढेर। अच्छा तो चलो देख ही लेते कौन जीतेगा। हाँ देख ही लेते, डरता कौन है। हाँ तो जो शेर है वो लाइक सब्सक्राइब करे। अगर आप लाइक सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो मेरी इसके सामने बेइज्जती हो जाएगी। अरे शेर मामू मैं तो तेरी बेइज्जती करके ही रहूंगी। अच्छा तो सुन, मेरी टॉप स्पीड है 75 किलोमीटर प्रति घंटा। चल अब तू अपनी बता। मेरी टॉप स्पीड है 30 किलोमीटर प्रति घंटा। क्यों आया ना मजा? चल अब आगे बता। हाँ तो मेरी बैट फोर्स है 1100 PSI, लेकिन शेर मामू मेरी बैट फोर्स तेरे से ज्यादा है 1400 PSI। हाँ तो दोस्तों बाकी आप कमेंट में बताओ असली किंग कौन है।